हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। दिस इज मी योर ब्रदर दानिश। होप करता हूँ सारे भाई बढ़िया हो गए। मैं बहुत बढ़िया हूँ। वीडियो कर दो लाइक, चैनल को कर दो सब्सक्राइब। अभी जो है सबसे पहले मैं आप लोगों को बस ये बोलना चाहूँगा, हैप्पी दिवाली भाई। बहुत ज़्यादा अच्छा दिन है आज का। और दिवाली जो है दिल्ली के अंदर या पूरे भारत में मेरे हिसाब से 2 दिन मनाई जा रही है। मतलब पहले ये था कि छोटी दिवाली होती थी फिर बड़ी होती थी, बट आज जो है एक तरह से बड़ी दिवाली है और कल भी एक तरह से बड़ी दिवाली होने वाली है। बिकॉज 2 दिन जो है दिवाली रहने वाली है। तो भाई खूब बढ़िया तरीके से एंजॉय करो घर वालों के साथ और अपने साथ और अपने पार्टनर के साथ एंजॉय करना दिवाली को। और बाकी जो है मैं बहुत ज़्यादा हैप्पी हूँ भाई आज के लिए, क्योंकि भाई मेरे को ना सबसे ज़्यादा अच्छा आता है दिवाली जो है फेस्टिवल, मुझे बहुत अच्छा लगता है। क्योंकि हर जगह जगमग जगमग होती है, रात में अलग ही नज़ारे देखने को मिलते हैं। तो मैं भी खूब मज़े करने वाला हूँ, आप भी खूब मज़े करना। फिलहाल इस वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर सब्सक्राइब कर दो। मेन ये रहने वाला आज की वीडियो में आप लोगों को देने वाला हूँ राइडिंग टिप्स कि किस तरीके से आप बाइक को चलाओ, किस तरीके से गियर शिफ्ट करने चाहिए और किस तरीके से गियर को जो है आपने यूज़ करना होता है। जिस लाइक कि ऐसा नहीं कि पहले गियर में यूज़ करना है, कैसे नहीं करना, वो सब मैं आपको बताऊँगा वाइल राइडिंग। फिलहाल जो है आपको फिलहाल अपनी बाइक का जो है लुक चेक कराता हूँ कि बाइक लग कैसे रही है, उसके बाद बढ़ते हैं आगे। सबसे पहले चेक मारो अपनी बाइक, देख सकते हैं आप यहाँ पे खड़ी है ब्लैक पैंथर, एकदम बड़े चमक रही है जो बात है। बट इसको जो है ना अभी ये पॉलिश के बिना चमक रही है। फिलहाल इसके अंदर पॉलिश मैंने नहीं करी है, इसकी बॉडी लाइन पे ये लगा लो। बस इसे वॉश करी थी, उसके बाद गौरव पे खड़ी रही। अभी जैसे मैं कपड़ा मार के लेके आया हूँ, तो एक भाई का काफ़ी दिन से कमेंट आ रहा है कि भैया एक बार बाइक को वॉश करके दिखा दो, किस तरीके से वॉश करो, कौन सा शैम्पू यूज़ कर रहे हो, कौन सी पॉलिश यूज़ कर रहे हो। मैं आपको बता चुका हूँ कि मैं मोटूल का आजकल शैम्पू यूज़ कर रहा हूँ और मोटूल की ही मैं आजकल जो है पॉलिश यूज़ कर रहा हूँ, गो शाइन एंड गो। और मोटूल का है कार एंड बॉडी शैम्पू के नाम से आता है। अगर आपको वो देखनी हो तो आप एक काम कर सकते हो, अमेजोन पर चेक कर लो। नहीं तो मैं हो सकता है भाई इसी वीडियो में मैं ना प्रोडक्ट लिंक डाल दूंगा, आप चेक कर लेना। अगर मिल जाता है फ्लिपकार्ट पे तो मैं डाल दूंगा, फ्लिपकार्ट से आप बाय कर लेना। वरना आप मेरे इंस्टाग्राम पे जाकर ना चेक कर लो रील और उसके बाद रिजल्ट चेक कर लेना। बाकी जो है देखो, आफ्टर वॉशिंग 3 दिन पहले वॉश की थी, उसके बाद ये चेक करो कि अभी पॉलिश नहीं है बॉडी पे, तो इतना बढ़िया रिजल्ट देखने को मिल रहा है आपको। देखो फ्रंट से रियर तक पूरी बाइक जो है ना ग्लॉसी एकदम हो रखी है, देख सकते हैं आप। रही बात टायर की, तो टायर देखो एकदम काले हो रखे हैं। मतलब जो मेटल वाला पार्ट है वो एकदम बढ़िया साफ है, देख सकते हैं आप। क्योंकि कपड़े मारने पर ही साफ हो गई, धूल मिट्टी से ज़्यादा बैठती नहीं है। तो ये तो वही चीज़ें फटाफट से आपको मोटो ब्लॉग सेटअप मिलता हूँ और आपको आज बताने वाला हूँ थोड़ी सी मैं राइडिंग टिप्स देने वाला हूँ बेसिकली कि किस तरीके से आपने क्लच यूज़ करना है, किस तरीके से गियर शिफ्ट होंगे और किस तरीके से गियर मतलब शिफ्ट मीन्स के आप शिफ्ट हो या डाउन शिफ्ट हो और कौन सा गियर कितने तक भगाना चाहिए, कैसे समझोगे गियर चेंज करना चाहिए कैसे नहीं, वो आप मैं सब आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो इसी तरह के कंटेंट के लिए ना भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना। आप चाहते हो कि मैं टिप्स एंड ट्रिक्स वाली वीडियो भी आपको इस चैनल पर देता रहूँ तो आप मुझे बताना कॉमेंट सेक्शन में। क्योंकि भाई देखो ऐसा है, जितनी नॉलेज मुझे है उतनी नॉलेज मैं आपको देना चाहता हूँ अपने वीडियोस के थ्रू, ताकि आप जो है अपनी बाइक का सही से रख रखाव कर पाओ। तो इसी टॉपिक पे वीडियो में लेके आया हूँ। और अगर आप कहोगे कि भाई और भी लेके आओ तो डेफिनेटली आपके लिए मैं ऐसे ऐसे बढ़िया बढ़िया कंटेंट लेके आने वाला हूँ, जिससे आप अपनी बाइक का बढ़िया तरीके से केयर और ख्याल रख पाओगे। ठीक है ना, चलो मिलते हैं आपसे मोटो सेटअप पे। स्टे ट्यून्ड। अब मैं आ गया हूँ मेन रोड पे, ठीक है ना। मैं यहाँ पे आपको जो चीज़ बताने वाला हूँ उस पर गौर फरमाइएगा, गौर, ठीक है ना। तो यहाँ पे वीडियो इसलिए स्टार्ट की, देखो अभी मैंने क्लच दबा रखा है, गियर यहाँ पे डला हुआ है। तो बेसिकली ये वैसे जो मुद्दा है ना ये डिबेटेबल है, मतलब इस चीज़ पे हम डिबेट कर सकते हैं। लेकिन देखो यहाँ पे गियर है और क्लच दबा हुआ है, इट मीन्स कि मेरा जो गियर बॉक्स है वो इंगेज हो रखा है, ठीक है। और साथ में इस टाइम पे ना इंजन पे जो है ना, इंजन से जोर पड़ रहा है क्लच पे, ठीक है, क्लच असेंबली पे। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ गलत है। अगर ऐसा आप करते हो महीने में 1-2 बार, या फिर एक होता है ना कि बहुत ना गिरा हुआ ऐसे करते हो, तो चलो समझ में आ रहा है। लेकिन आप बहुत ज़्यादा इसका यूज़ करते हो तो बहुत दिक्कत है। ऐसे में आपकी क्लच प्लेटें ख़राब हो जाएंगी, प्रेशर प्लेटों पे जोर पड़ेगा, कहीं ना कहीं आपकी जो बाइक का जो पिकअप है वो ख़राब होने लगेगा, उसमें मज़ेदारी नहीं रहेगी। तो ये चीज़ मेरे को आपको दिखानी थी, तो ये मैंने आपको एक तो शेयर कर दिया। दूसरा ये होता है कि भैया जो गियर होते हैं, फॉर एग्जांपल आप बिगिनर राइडर हो या फिर आप थोड़े पुराने राइडर बन चुके हो, लेकिन मुद्दा ये है कि राइडिंग करना सबको आ जाती है, लेकिन तरीका क्या होता है सही, वो हर किसी को जल्दी समझ में नहीं आता है। दोस्तों मैं ये नहीं कह रहा कि भाई बहुत ज़्यादा नॉलेज मुझे है या मैं बहुत एक्सपर्ट हूँ। जो चीज़ मैं अप्लाई करता हूँ वो आपको बता रहा हूँ। फॉर एग्जांपल आप बिगिनर राइडर हो, आपने बाइक नई नई खरीदी है, आपने नई नई बाइक सीखी है या आप पहले से चलाते आ रहे हो, लेकिन फिर भी आपको लग रहा है कि बाइक में मज़ा नहीं आ रहा है, तो वो आपके राइडिंग स्किल्स ख़राब है, दैट्स वाई बाइक मज़ा नहीं दे रही है। लेकिन मुद्दा ये आता है कि कैसे आपको बाइक चलानी है, उठानी कैसे, गियर का सही यूज़ कैसे होता है, कैसे पता चलता है कि गाड़ी गियर मांग रही है, कैसे पता चलता है गाड़ी गियर उतारने को बोल रही है। जस्ट लाइक आप 5वें पे, तो कैसे पता चलेगा कि गाड़ी को हम दूसरे तीसरे या चौथे पे लेके आए, वो चीज़ें। तो पहले आपने गियर डाल दिया, तो मुद्दा ये होता है जो पहला गियर और दूसरा गियर होता है ना, ये हमारे को टॉर्क फील कराता है, टॉर्क देने के लिए होता है, पुलिंग करने के लिए होता है। कभी आप हिल चल रहे हो तो वहाँ पे दिक्कत ना आए, तो इस वजह से छोटा गियर जो होता है वो हमारा पहला और दूसरा होता है। जैसे आपने यहाँ पे गियर डाला और चलाया, ठीक है, इंजन की आवाज़ बढ़ रही है, देख रहे हो, इंजन बढ़ रहा है, आवाज़ इंजन की आवाज़ जो है बढ़ रही है कहीं ना कहीं, और इंजन कह रहा है कि गियर शिफ्ट करो, समझ रहे हो। तो ये चीज़ आपको देखनी है
तो ऐसे करके काफ़ी लोगों को मैंने देखा है, क्योंकि मैं ये चीज़ मैंने ऑब्जर्व करी है, दैट्स वाई मैं ये वीडियो आप लोगों के लिए बना रहा हूँ। तो मुद्दा ये है, काफ़ी लोगों को मैंने देखा है पहले और दूसरे गियर पे ना, जैसे मैंने दूसरा डाल दिया है तो इस पर चलते रहेंगे। देखो यहाँ पे इंजन की रेविंग ज़्यादा हो रही है, RPM 6000 पहुँची है, स्पीड है 40 की, 7000 पहुँची है। तो काफ़ी लोग देखा मैंने ऐसे करेंगे फिर छोड़ देंगे रेस, फिर ऐसे करेंगे फिर छोड़ देंगे, ये करते रहेंगे छोड़ देंगे। तो बेसिकली क्या होता है, ऐसे में क्या है, इंजन की फ्रिक्शन ज़्यादा हो जाती है। फ्रिक्शन ज़्यादा होने की वजह से इंजन पे लोड पड़ता है, वो इंजन जो है ख़राब होने लगता है, कहीं ना कहीं जो है क्लच प्लेटों पे असर पड़ता है। एक तो ये चीज़ें भी हो गई, ठीक है। तो ये आपने समझ ली, बहुत छोटी छोटी चीज़ें जो आपको समझा रहा हूँ वो बहुत आसान चीज़ों की तरह, मतलब बहुत ईजी बनाकर समझा रहा हूँ ताकि आप अच्छे से कैच कर पाओ, ठीक है। अब मुद्दा आता है कि मैं यहाँ पर चल रहा हूँ 5वें गियर पे, ठीक है। अब स्पीड कर लेते हैं थोड़ी लो। काफ़ी लोगों को मैंने देखा है, ये देखो, मतलब मैं गियर शिफ्ट नहीं कर रहा हूँ, मैं क्या कर रहा हूँ, क्लच को पूरा ना छोड़ के आधा मैंने छोड़ा हुआ है, आधा दबाया हुआ, रेस बढ़ा रखी है। तो उसमें गाड़ी कैसे परफॉर्म कर रही है, थोड़ी सी आवाज़ यहाँ पे कम आएगी। यहाँ थोड़ा सुनते हैं आप। देखो फॉर एग्जांपल ये तीसरे गियर पे हूँ मैं, ये 5वें पे आ गया हूँ। अब देखो, ये देख रहे हो, ऐसे बंदे उठाते हैं। मैंने अक्सर बंदों को देखा ऐसे उठाते हैं, ठीक है। चौथे गियर पे आ जाते हैं तो उसके बाद यूँ करते हैं, ये ऐसे कभी नहीं करते दोस्तों। अगर आपको लग रहा है कि आपकी गाड़ी में जो है बहुत ज़्यादा मतलब गियर ऊपर हो रखे हैं, मतलब पूरे टॉप एंड पे चल रहे हो आप, और लेकिन मुद्दा ये आ रहा है कि आपकी स्पीड कम है और आपकी गाड़ी जो है भाग नहीं रही है पूरा एक्सीलेटर देने पे, तो आपने फटाफट से गियर डाउन मारना है। और गियर डाउन मार के आप जो है, जब आपको लगे कि हाँ भाई, जैसे मैं 5वें में था, मुझे लगा कि हाँ भाई गाड़ी अब तीसरे में आ गई है, तो मैं तब चेक करूँगा। और तब भी क्लच छोड़ने में गाड़ी नहीं उठ रही है तो दूसरे पे आ जाओ, फिर उठाओगे तो आपको पता चल जाएगा कि हाँ भाई अब चल रही है। तो ये चीज़ें हो गई। वापसी यूटर्न ले लेता हूँ क्योंकि इधर जो है सही समझा नहीं पाऊंगा, थोड़ा सा स्ट्रेच लेके दिखाना है आपको, क्योंकि ये गियर शिफ्ट कैसे करना है वो चीज़, गियर की आवाज़ आप समझना। तो यहाँ पे कोई नहीं है, पहले ये देखो गियर पहला है, बस ये देखो तीसरे पे आ गया मैं, चौथे पे आ गया, 5वें पे आ गया, ठीक है। ये चीज़ें होती हैं नॉर्मल राइड की। अब बात करें माइलेज निकालने की, तो ये राइडिंग के में आता है, तो इस वजह से मैं आपको दिखा रहा हूँ। माइलेज निकालने वाला सीन क्या होता है, आपने बाइक पुल करी, रनिंग में आ गए टायर, ओके, ये देखो तीसरे पे आ गया मैं, चौथे पे आ गया, एक्सीलेटर ध्यान देना, 5वें पे आ गया, थ्रॉटल लॉक है, क्लच छोड़ दिया मैंने, ब्रेक नीचे वाला जो ब्रेक पैडल है उस पर पैर नहीं है, डिस्क ब्रेक पे हाथ है, मतलब कि डिस्क ब्रेक दबी भी नहीं है बिल्कुल भी, और एकदम आराम से मैं क्रूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। क्रूज़ ऐसे करो कि आपकी बॉडी को ना फील ना हो कि गाड़ी ज़्यादा एक्सीलेटर ले रही है, ज़्यादा रेविंग हो रही है, ज़्यादा RPM पे चल रही है। एकदम स्मूथ चलाओ और थ्रॉटल को लॉक करके चलाओ, आपको डेफिनेटली माइलेज मिलने वाली है। चाहे आप ये चला लो, चाहे स्प्लेंडर चला लो, चाहे कोई भी चला लो, आपको 110% माइलेज मिलने वाली है अगर आप थ्रॉटल लॉक करके अंडर 5000 RPM चलते। देखो मैं कितने पे चल रहा हूँ, पहले क्या था कि 7000 RPM था, 40 की स्पीड थी, और अभी देखो RPM कितना है, 3000 RPM और 40 की स्पीड मेंटेन कर रहा हूँ मैं इस पर, समझ रहे हो। तो यहाँ फ़र्क आता है। इसमें क्या है, ना फ्रिक्शन बढ़ती है, ना इंजन पे लोड पड़ता है, और ना ही मेरी माइलेज ड्रॉप होती है, और इंजन की लाइफ भी बनी रहती है और माइलेज भी बनी रहती है बढ़िया वाली। तो ऐसा कुछ रहने वाला हिसाब किताब जो मैं आप लोगों से शेयर करना चाहता था। छोटी सी वीडियो थी, मैंने क्या आप लोगों से शेयर करी जाए। एंड हैप्पी दिवाली वंस अगेन भाई, आप लोगों को सभी को मेरी तरफ से हैप्पी दिवाली। खुशियाँ बनाओ, खुशियाँ बांटो। बाकी जो है टिप्स एंड ट्रिक वाली अगर आपको और वीडियो चाहिए तो कमेंट सेक्शन में बता देना। बाकी बहुत जल्दी मैं लेके आने वाला हूँ, बहुत जल्दी इसके बाद ही आपको ब्लॉग मिलेगा जिसमें बताने वाला हूँ कि बाइक को महीने में कितनी बार वॉश करते हैं, बाइक को वॉश करने का सही तरीका क्या होता है, मैं कौन सी पॉलिश कौन सा शैम्पू यूज़ करता हूँ वो भी आपको बताने वाला हूँ उस वीडियो में। बाकी वाली वीडियो यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय बाय, लव यू ऑल, राइड हार्ड राइड सेफ, बड़ों की इज्जत करो, खुश रहो, बाय बाय एंड हैप्पी दिवाली।